मैं डॉक्टर विशाल आज आपको बताऊंगा कि जब आपको खांसी हो तो जल्द से जल्द राहत कैसे पा सकते हैं। आपको जब भी खांसी हो तो आपके बेड के पास या बेंच के पास एक बर्तन में या फिर टब के अंदर थोड़ा पानी भरें और आपकी खांसी आए और इसके साथ बलगम निकले, लार निकले, कुछ भी निकले तो इस बर्तन के अंदर थूक दे और अंदर निकले नहीं तो कुछ ही घंटों में आपकी खांसी में आपको रिलीफ लगने लगेगा। जब भी आप अंदर वापस उतारते हो कफ और लार को तो वो वापस इन्फेक्शन करता है। इससे अच्छा उस बर्तन के अंदर आपकी लार या बलगम को थूक दे ताकि आपको कुछ ही घंटे में खांसी में बहुत रिलीफ मिलेगा। जय हिंद, जय भारत।